हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि जितना ज़्यादा पानी पीएँगे इतनी ही ज़्यादा सेहत अच्छी होगी लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ लोग पानी पीने की वजह से हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं और कुछ की जान भी जा चुकी होती है जी हाँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि ज़्यादा पानी पीना कब कैसे और क्यों खतरा बन सकता है और यह ख़तरनाक बन जाता है और अब आप खुद को इस नुकसान से कैसे बचा सकते हैं वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा पानी हमारे जिसम में जाते ही खून को पतला रखता है जहरीले मादे बाहर निकालता है दर्जा हरार को कंट्रोल करता है हाजमा बेहतर बनाता है और जल्द को तरोताज़ा रखता है लेकिन मसला तब शुरू होता है जब पानी फ़ायदा देने के बजाय जिसम के निजाम को बिगाड़ना शुरू कर दे ज्यादा पानी पीने से हमारे जिसम में क्या बिगाड़ होता है जब हम जरूरत से ज़्यादा पानी पीते हैं तो जिसम के अंदर मौजूद अहम नमकियात पोटाशियम सोडियम बहुत ज़्यादा डॉल्यूट हो जाते हैं तौर पर सोडियम कम हो जाता है और यही बहुत ख़तरनाक बात है इसका नतीजा ये निकलता है कि खुलियों में पानी भरने लग जाते हैं खुलिए सूझ जाते हैं दिमाग के खुलिए भी सूझ सूझते हैं दिमाग खोपड़ी के अंदर दबाव में आ जाता है और यही दबाव बेहोशी दौरे कोमा हथ के मौत तक ले जाता है अब मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि अगर हमारे जिसम में पानी ज़्यादा हो जाए अगर आप नमक वाली दाल में बहुत ज़्यादा पानी डाल दें तो दाल का ज़ायक़ा ख़त्म हो जाता है बिल्कुल इसी तरह जिसम में ज़्यादा पानी खून और नमकियात का तोज़न को ख़राब कर देते हैं और इस हालत को कहते हैं वाटर इंटॉक्सिकेशन अब मैं आपको इसके मज़ीद कुछ ख़तरनाक अमत बताती हूँ कि इससे हमारे जिसम में शद दर्द होता है सर में शद दर्द होता है आँखों के आगे अंधेरा आता है मतली और बार बार उल्टी जिससे भारी महसूस होने लगता है हाथ पाँव और चेहरे पर सोजन हो जाती है दिल की धड़कन बेतरतीब हो जाती है बात करते हुए अल्फ़ हम भूल जाते हैं अचानक बेहोशी हो जाना ये सब एमरजेंसी हैं जिन्हें कभी भी आप नज़रअंदाज ना करें खवीन में ये मसला बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है क्योंकि जिसम का वजन कम होता है इससे हारमोन्स पानी को रोक लेते हैं और महामारी में पहले ये जिसम हसास होता है डाइटिंग के दौरान खवतान ज़बरदस्ती पानी पीती हैं तो याद रखें पानी वज़न कम करने की दवा नहीं है बल्कि एक तोज़न है बहुत से लोग गलती करते हैं वर्जिश के बाद भी पानी पीते हैं शद पसीने में भी रोजे या गर्मी में सिर्फ सादा पानी पीते रहते हैं लेकिन नमक या मिनरल्स नहीं लेते इससे पानी तो बढ़ता है लेकिन नमकियात कम हो जाते हैं जो कि ख़तरनाक साबित होता है अब मैं आपको बताती हूँ कि कितना पानी पीना चाहिए सच ये है कि हर इंसान के लिए पानी की मिकदार मुख्तलिफ होती है सही असूल ये है कि जब प्यास लगे तो आप पानी पिएं। पेशाब हल्का पीला हो तो ये बेहतरीन सेहत की अलामत है दिन भर ज़बरदस्ती बोतल ख़त्म ना करें एक साथ पानी ज़्यादा ना पिए गर्मी या वर्जिश में आप पानी नमक और लीम पी सकते हैं जिसम खुद बताता है बस हमने इसको सुनना है और सीखना है और सबसे बड़ी बात यह है कि आप सन्नत के मुताबिक पानी पिएं खड़े होकर पानी ना पिएं अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म को मुकम्मल निज़ाम दिया है प्यास भूख नींद ये सब कुदरती सिग्नल्स हैं इन सिग्नल्स को नज़रअंदाज करना और ख़ुद को ज़बरदस्ती आदतों में बदलना बीमारियों की जड़ है तो दोस्तों याद रखें ज़्यादा पानी पीना ज़्यादा सेहत यह गलत सोच है दुरुस्त मकदार लें और ये बेहतरीन सेहत है अगर आप चाहते हैं कि आपका जिसम वाकई सेहतमंद रहे तो तोज़न को अपनाएं वीडियो को लाइक करें अपनों के साथ शेयर करें क्योंकि ये मालूम किसी की जान बचा सकती हैं मज़द ऐसी हकीकत पर मुबनी वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें अला हाफ अपनी सेहत का ख्याल रखें